Good morning, my lovely kids. Welcome to my English oral class. In this class today, we are going to learn a new rhyme. Okay, the name of the rhyme is Color Me Happy. Okay, today we are going to learn this rhyme. Okay, come with me. Let's learn together. Yes, my dear kids. Yes, this poem is a funny poem. It is an imaginary poem. Okay, इसमें poet अपने आप को क्या कहता है, imagine करता है कि अगर मैं ये color होता तो, अगर मैं एक color होता तो, okay? And colors क्या करते हैं हमारी life में? Colors make the world colorful. We can't imagine this world without colors. But you know, these colors signify lots of things. My dear kids, last week you all have done Tiranga in your drawing notebook. Yes, तो आपने उसमें colors भी fill किए थे. कौन कौन से? Saffron, white and green, है ना? Okay, and saffron color represents courage, बहादुरी को, वीरता को, है ना? उसको represent करता है. And white color represents peace and truth, शांति और सच्चाई को रिप्रेजेंट करता है. एंड ग्रीन कलर रिप्रेजेंट्स ग्रोथ को. येस माई डियर किड्स, इन द सेम वे ब्लू कलर शोज सैडनेस. ओके, इफ अ पर्सन इज फीलिंग सैड देन वी से ही इज फीलिंग ब्लू. सो ब्लू कलर शोज सैडनेस. ओके, येस. नेक्स्ट इज, इफ आई वर द कलर येलो आई वुड बी अ हैप्पी फेलो. ही सेइंग कि अगर मैं कलर येलो होता तो आई वुड बी अ हैप्पी फेलो. आई वुड बी अ हैप्पी फेलो. हेयर येलो कलर शोज हैप्पीनेस. ओके, व्हेन बसंत कम्स वी ऑल वेयर येलो क्लोथ्स टू शो आर हैप्पीनेस, है ना? अपनी हैप्पीनेस को शो करने के लिए हम येलो क्लोथ्स पहनते हैं. डू यू वेयर येलो क्लोथ्स? आप पहनते हो. ओके, so that's why he's saying if I were the color yellow I would be a happy fellow. So here yellow color shows happiness. Okay, next is, if I were the color red I would look like me when I bled. Okay, isme poet kya keh raha hai ki agar main color red hota to I would look like me when I bled. To main कैसा दिखता? जैसा अगर मेरा रेड कलर होता, जैसे ब्लड का कलर है. ओके ओके, रेड कलर रिमाइंड्स अस ऑफ रेड ब्लड. ओके, आपको कभी हल्का सा कोई कट लगे, कभी भी फिंगर पे तो कट लगता है, तो वहाँ पे क्या हमें दिखाई देता है? ब्लड. ब्लड किस कलर का होता है? रेड कलर का. ओके, सो इफ आई वर द कलर रेड आई वुड लुक लाइक मी व्हेन आई ब्लड. Next is, if I were the color green, I would grow like a big string bean. Okay, so this green color reminds us of all the green vegetables and plants that grow to make us healthy. So here poet is पोइट को क्या बोल रहा है? पोइट कह रहा है कि इफ़ आई वर द कलर ग्रीन, अगर मैं कलर ग्रीन होता देन आई वुड ग्रो लाइक अ बिग स्ट्रिंग बीन. तो मैं जैसे बिग स्ट्रिंग बीन्स ग्रो करती हैं, मैं उसकी तरह ग्रो करता. ओके बच्चे, यस. द नेक्स्ट लाइन्स आर, इफ़ आई वर द कलर ब्राउन आई वुड बी अ चॉकलेट टाउन. Yes, beta. In these two lines, poet is telling us about brown color. Okay? Yes, imagine करके देखो कि अगर पूरी दुनिया brown color की होती, roads, buildings, each and everything brown, yummy, yummy, chocolate color की बन गई है, brown color की हो गई है, chocolate जैसी बन गई है, सारे chocolate towns बन गए हैं, है ना? तो ऐसे ही इन टू लाइन्स में पोएट उसी चीज को इमेजिन कर रहा है. इफ आई वर द कलर ब्राउन आई वुड बी अ चॉकलेट टाउन. ओके, यस. नेक्स्ट, इफ आई वर द कलर पिंक आई वुड बी अ लेमनी ड्रिंक. ओके, इन दीज टू लाइन्स द पोएट इज टेलिंग अस अबाउट पिंक कलर.
पिंक कलर का होता तो वो कैसा दिखता? ही वुड बी अ लेमनी ड्रिंक. लेमन लाइक दिस. येस, इफ वी एड रूअब्स इन अ लेमन ड्रिंक देन इट विल बिकम पिंक इन कलर. सो द पोएट इज सेइंग दैट अगर वो पिंक कलर का होता तो वो किसके जैसा होता? येस, पिंक लेमनी ड्रिंक की तरह होता. ओके, लास्ट टू लाइन्स आर, इफ आई वर द कलर पर्पल नथिंग वुड राइम विद मी. अगर मैं पर्पल कलर का होता तो मेरा तो कोई राइमिंग वर्ड ही नहीं होता. ओके, आपको पता है ना राइमिंग वर्ड्स, आपने सभी ने किए हुए हैं. तो राइमिंग वर्ड्स क्या होते हैं? जिनके एंडिंग साउंड सेम होते हैं, कैट पैट रैट, है ना. तो अगर मैं पर्पल कलर का होता तो पर्पल कलर का कोई भी राइमिंग वर्ड होते है क्या? नहीं. टर्पल शर्पल होते है कोई? नो. तो पर्पल कलर का कोई भी राइमिंग वर्ड नहीं है. ओके, ऐसे ही ऑरेंज का भी वर्ड ऑरेंज है ना, ऑरेंज कलर का भी राइमिंग वर्ड नहीं होता. ओके, सो दिस पोएम इज अबाउट कलर्स, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स. यू टेल मी विच इज योर फेवरेट कलर. माय डियर किड्स, Let's start the rhyme. Let's sing it together. If I were the color blue, I would sing sad songs for you. If I were the color yellow, I would be a happy fellow. If I were the color red, I would look like me when I bled. If I were the color green, I would grow like a big string bean. If I were the color brown, I would be a chocolate town. If I were the color pink, I would be a lemony drink. If I were the color purple, nothing would rhyme with me. Okay, let's sing the rhyme one more time. The name of the rhyme is Color Me Happy, okay? If I were the color blue, I would sing sad songs for you. If I were the color yellow, I would be a happy fellow. If I were the color red, I would look like me when I bled. If I were the color green, I would grow like a big string bean. If I were the color brown, I would be a chocolate town. If I were the color pink, I would be a lemony drink. If I were the color purple, nothing would rhyme with me. So, okay, my dear student, learn this rhyme properly with actions. Take care. Bye-bye. Have a nice day.